हम बोले कि कीबोर्ड खराब है, हमको बदल दीजिए, तो कीबोर्ड नहीं बदला, कीबोर्ड नहीं बदल, बोला ना कि ये तो सिस्टम से जांच कराया हुआ है, खराब नहीं है, इसी को करो, सारा कीबोर्ड खराब था, सारा कीबोर्ड खराब है। कम दिया गया है, वही तो। हाँ, इंग्लिश हो गया था, हिंदी का टाइपिंग ले रहा है लेकिन इंग्लिश में टाइपिंग वर्ड हो रहा है, इसमें से 1 मिनट टाइम हम लोग का बर्बाद हो गया। इसके बाद हम लोग का हिंदी सेलेक्ट किया जा रहा है। देखा जाए कि कीबोर्ड खराब है या नहीं, यदि वीडियो कैमरा लगा हुआ है, उस वीडियो कैमरा में देखा जाए कि हमने क्या किया है। वो गया, उसका खराब था, वो गया जाके कबाड़ दिया, बोल रहा है ना कि तुम जाके कबाड़ दी हो। पूरा घटना TCS फुलवारी शरीफ का है। हम लोगों ने लेसन किया 2.5 मिनट, 3 मिनट, 3.5 मिनट पहले ही लेसन कंप्लीट कर लिया। 300 वर्ड ही नहीं था, किसी को 1410, किसी को 1210 दिखा रहा है आपको पर स्टॉक। और यहाँ पे आने पे धांधली हो रहा है, ठेल के निकाल दिया जा रहा है सारे स्टूडेंट को। अब हम लोग कहाँ जाए, यहाँ से निकाला हुआ आयोग जाए। 8 साल से हम लोग एक नौकरी के लिए तरस रहे हैं। हम 10 बार बोले कि मेरा कीबोर्ड चेंज कर दिए, मॉक टेस्ट किए तो मेरा कीबोर्ड खराब था, तो हम नहीं ऐसे हो रहा था। हम बोले ना कि ये सर, यदि हम दूसरा शब्द ऐसे टाइप कर रहे हैं, ये नहीं ले रहा है, तो हम क्या करेंगे? वर्ड ही नहीं है। हमको लगता है कि हमको 270 वर्ड ऐसा होगा या 250 वर्ड ऐसा होगा। 250 वर्ड ज़्यादा नहीं, 250 वर्ड ज़्यादा नहीं। 209 स्ट्रोक्स मात्र सेटिंग किया हुआ है, समझे? स्पीड मांगता है 30 का। 1409 स्ट्रोक्स ही हम देखे जो था। मेरा 2-3 गलती हुआ था, उसमें से 1409 स्ट्रोक्स था। अब बताइए 1409 स्ट्रोक्स में 300 वर्ड हो जाएगा। अब 1500 स्ट्रोक मार रहे हैं हम लोग। पूरा रेजोल्यूशन मारे 1410 देखा, ये पूरा हमारा 1451 7 मिनट में भी मार दिए। पूरा मारने का स्ट्रोक सेम होना चाहिए। ये सबसे पहले ये शो मारा, सबसे पहले उसके बारे में देखिए 1 मिनट तो पहले कीबोर्ड में हिंदी लिख रहे हैं, इंग्लिश लिखा रहा है। कितना बार सेलेक्ट किए रेमिटल गेट, वही इंग्लिश बार लिखा जा रहा है। कम से कम 30 सेकंड ऐसा लैप्स किया हम लोग का। फुलवारी शरीफ पूरा भ्रष्टाचार से युक्त है। BSSC भी पूरा भ्रष्टाचार से युक्त है। 8 साल से लड़का ये तैयारी कर रहा है, आज पूरा वर्ड नहीं मिल रहा है, किन्हीं का कीबोर्ड नहीं काम कर रहा है। तो यहाँ पे TCS कोई उस पर एक्शन नहीं ले रही है, कुछ नहीं बोल रही है। रेमिटल के अलावा अंग्रेजी अंग्रेजी में 1000 रुपया में काम करता है।